Okay, so today we will be talking about Sigmund Freud solely, individually, his major works and his popular concepts or terms. I will explain each and everything, and I have already made a video on psychoanalytic literary criticism. You can check it out right now and then you can watch this video. And Sigmund Freud, so he was an Austrian neurologist. Austrian neurologist, right? And he wrote some works like The Interpretation of Dreams. Interpretation of Dreams in 1899. And then The Psychopathology. Psychopathology of Everyday Life. Everyday Life. This came in 1901. And the third one is The Jokes and its relation to the unconscious. Relation to the unconscious, 1905. Okay. These three works, you can note it down. And then you can pause the video and you can write these names. And the fourth work is three essays on the theory of sexuality. Sexuality, 1905. Three essays on the theory of sexuality. And then he wrote Totem and Taboo. Totem and Taboo, 1913. Okay, and then Beyond the Pleasure Principle. Beyond the Pleasure Principle. This came in 1920. And the last work that I'm going to give you is The Ego and the Id. The Ego and the Id, 1923. So I will talk about these terms also, ego, id, ego and superego. And these are the works, you can note it down. Okay, so now I will go with the terms. So first term which he is famous for is unconscious. So in my previous video on this psychoanalytic literary criticism, I explained the unconscious, that our conscious mind does not always work. There is a very important role of our unconscious mind or subconscious mind as well. So unconscious mind is your repressed desires or WV feelings which we repress or stop by coming out. So he says, he compares a literary work with dreams, and he says that dreams are a part of our unconscious mind. So he says that or he divides our dreams into two parts. Number one is latent and second is manifest. Latent content and manifest content. So sometimes you must have noticed that sometimes when you see a dream, you forget things, right? So that is your latent content which you forget when you wake up. And the manifest content is that content which you can recall when you wake up, and which you remember that yes, the dream was all about that. So that is manifest content. So he says that manifest content is something on the basis of which we can analyze a person, or a psychiatrist can analyze that what is going on with the person's psyche by analyzing his manifest content which he has in his mind about his dreams. Okay, so latent and manifest content. So if I talk about this term unconscious and its root, unconscious. So this was coined by there was a German romantic philosopher in 18th century. His name was Friedrich Schelling. In 18th century, he coined this term unconscious. And then
It was introduced in English by S.T. Coleridge. S.T. Coleridge, you all know, he was a romantic poet and essayist as well. So he introduced unconscious this term into English language. Because he was a German scholar, and so he was from Germany and he was not from England. So he introduced it in English language, and then after that, this term was popularized by this guy, Sigmund Freud. This was popularized. ठीक है, इतना ध्यान रखना. Coin इसने की है, introduce इसने की है, और popular इसने की है. ठीक है, unconscious. So ये तो हो गई unconscious की बात. So now we will talk about next terms which are very important, id, ego and superego, right? So id is, see, these are the parts of our personality development of a person. So id is something which is based on your instincts. Or your drives, just like for example thirst, okay, hunger, or your sexual desires. So this goes on the principle of pleasure, or the pleasure principle. मतलब इसका जो मकसद है ना, वो है मजा लेना. मजा लेना है कुछ भी एकदम से, इंस्टिंक्टिव, इंस्टिंक्चुअल. एंड ड्राइव्स क्या होती है हमारी, एकदम से हमारे मन में ख्याल आया किसी चीज को, किसी चीज का खाने का मन हुआ हमारा, या फिर कहीं घूमने का मन हुआ. तो हमारा जो मेन मकसद होता है, इद का जो मेन मकसद होता है, वो होता है मजा लेना. सो इट रन्स ऑन द प्लेजर प्रिंसिपल. इट सीक्स प्लेजर ईच एंड एवरीवेयर, वेर एवर इट कैन, एंड इट इज बेस्ड ऑन इंस्टिंक्ट्स एंड ड्राइव्स, जस्ट लाइक थर्स्ट, हंगर एंड सेक्सुअल डिजायर्स. मोस्ट इंपॉर्टेंट इज सेक्सुअल डिजायर्स, योर लिबिडो, जिसे हम लिबिडो भी कहते हैं. सो लिबिडो इज योर सेक्सुअल एनर्जी, और एनी एनर्जी, एनी काइंड ऑफ एनर्जी विच ड्राइव्स यू टुवर्ड्स समथिंग. एंड योर सेक्सुअल डिजायर्स जो है हमारी, एकदम से हमारा कई बार जो सेक्सुअल डिजायर हमें ओवर पावर करती है, क्योंकि इसमें क्या, सेंसरी एक्सपीरियंस है, एस्थेटिक एक्सपीरियंस है इसमें, एस्थेटिक प्लेजर है इसमें. तो ये जो प्लेजर है, ये रिलेटेड होता है आपके इद से, इंस्टिंक्ट्स है हमारे, और हंगर, भूख लगी है, प्यास लगी है, वो हमारी जो बेसिक चीजें हैं. ठीक है, तो इसे आप अनकॉन्शियस भी कह सकते हैं, अनकॉन्शियस. इट इज टोटली अनकॉन्शियस. इसको कुछ भी नहीं पता है कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या रियलिटी है, इसको कुछ भी नहीं पता है. इसका मकसद है सिर्फ मजा लेना है. ठीक है, तो ये बेवकूफ होता है. इसको आप चाइल्ड से भी कर सकते हैं कि एक छोटा बच्चा है. ठीक है, क्योंकि बच्चे को पता नहीं होता क्या करना, उसको तो मजा लेना है. उसको दूध मिल रहा है, दूध पी रहा है, मजा ले रहा है, रोना है तो रोएगा. ठीक है, उसको ये नहीं पता रोना गलत है, किसी चीज का नुकसान है, फायदा, उसको कुछ नहीं पता. तो दिस इज आर इद, राइट, प्लेजर प्रिंसिपल याद रखना. अब बात आती है ईगो की. सो ईगो गोज ऑन रियलिटी प्रिंसिपल. ठीक है, अब पहले हम सुपर ईगो समझ लेते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल सुपर ईगो. सो सुपर ईगो इज योर कॉन्शियंस. ये कॉन्शियंस में अभी समझाऊंगा क्या होता है. तो सुपर ईगो चलता है हमारा मोरालिटी प्रिंसिपल पे. मींस व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग, व्हाट इज एक्सेप्टेबल इन द सोसाइटी एंड व्हाट इज नॉट. राइट, मोरालिटी प्रिंसिपल मींस व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग अकॉर्डिंग टू द सोसाइटी और अकॉर्डिंग टू द नॉर्म्स ऑफ सोसाइटी, और क्या सही है क्या गलत है. और ये जो ईगो है, ये है आपका रिलेटेड कॉन्शियसनेस से. कॉन्शियस आप इसे कह सकते हैं. इद हो गया आपका अनकॉन्शियस, इसमें कुछ नहीं पता है. ये आपका कॉन्शियस है, ये अभी समझाऊंगा इसमें रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करके. सुपर ईगो जो आपका, वो है कॉन्शियंस. ये कॉन्शियस है, ये कॉन्शियंस है, इसकी स्पेलिंग पे ध्यान देना. कॉन्शियंस का मतलब होता है सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग. और it doesn't always mean that if you are conscious, so it means you are totally you are totally in the mode of conscience. Means you have the sense of right and wrong. It doesn't mean that. Conscience is your moral values. Right? क्या सही है, कब क्या करना है, क्या नहीं करना है. अब इतना हम समझ गए कि ये चलता है pleasure principle पे, ये चलता है morality principle पे, क्योंकि इसको पता नहीं है क्या करना है. इसे कौन बताएगा? ये.
सुपर ईगो, ये बिल्कुल अपोजिट है, ये आपस में लड़ने को तैयार हो जाते हैं बिल्कुल। इद बोलेगा कि नहीं मजा लेना, ये बोलता नहीं मजा ठीक नहीं है। ये रेप्स जो होते हैं ना हमारी कंट्री में या फिर किसी भी कंट्री में, वो क्या है आपकी सेक्सुअल डिजायर्स है, ये लिबिडो है। एंड योर इद इज वर्किंग एट दैट टाइम, यू आर टोटली अनकॉन्शियस व्हेन यू डू थिंग्स लाइक दैट, एंड योर सुपर ईगो स्टॉप्स यू दैट नो दिस इज नॉट गुड, दिस इज immoral, this is not acceptable in the society, but still you go on with your unconscious drives and your instincts and your libido, sexual desires and your pleasure principle, because you want to have pleasure, you are seeking pleasure. So that's why you rob someone or you ravish someone from her chastity, right? तो ये है आपका अनकॉन्शियस, और जो सुपर ईगो होगा वो आपको बताएगा क्या करना है क्या नहीं करना है। अब जब ये दोनों आपस में लड़ते हैं, इद और सुपर ईगो, ये बोलता है ये करना है, बोलता है नहीं ये नहीं करना है, तो बीच में एक बैलेंस जो क्रिएट करता है वो कौन करता है, ईगो, बिकॉज इट गोज ऑन द रियलिटी प्रिंसिपल, इट नोज कि रियलिटी क्या है। ये बीच में रेफरी का काम कर रहा है, इनको बचा रहा है, ये लड़ने से बचा रहा है, क्योंकि इसको पता है कि रियलिटी क्या है। ये बीच का रास्ता निकालता है कि नहीं भाई आप ऐसा नहीं, थोड़ा सा इसका रखेगा थोड़ा सा उसका रखेगा, ठीक है कि नहीं ऐसा। अब मान लो ये हम सेक्सुअल डिजायर्स की बात करें, तो ये तो इसने तो मजा लेना है, ये बोलेगा नहीं ये गलत है, लेकिन ये एक बीच का रास्ता निकालेगा कि हाँ तू यार तू यू कैन डू थिंग्स विद कंसेंट एज वेल, आप कंसेंट ले सकते हो, आप अच्छे से तरीके से कर सकते हो, तो ये इसको भी थोड़ा सा कन्विंस करेगा इसको भी। जैसे कि हम कई बार समटाइम्स आई राइड बाइक सो फास्ट, सो मेरी यह इद है, दिस इज वर्किंग एंड दिस इज सेइंग दैट राइड फास्ट बिकॉज इट इज गिविंग मी प्लेजर, राइट, बट माय सुपर ईगो सेज दैट नो इट कैन किल यू, ठीक है। सो ये दोनों आपस में लड़ रहे, फिर ईगो क्या कर रहा है कि हाँ ये बीच में आता है, ये देखता है कि हाँ जहां खाली रोड है वहां आप स्पीड में चला सकते हो, तो थोड़ा सा ये बीच का रास्ता निकालता है। तो ये है क्योंकि इट नोज द रियलिटी, इसको रियलिटी पता है, इसको मोरालिटी पता है, इसको प्लेजर पता है, ठीक है। ये हो गया हमारा कंसेप्ट इद ईगो एंड सुपर ईगो का। Then comes a very short thing. चलो पहले जरूरी चीज की बात कर लेते हैं, that is Oedipus complex. Oedipus complex is very famous. Oedipus complex. So I will tell you in very short, थोड़ी एक स्टोरी बताऊंगा। Oedipus was, चलो ठीक है, ये बेटा था किसी का, इसका बाप राजा था थीब्स का, तो ओरेकल हुआ, एक भविष्यवाणी हुई कि योर सन विल किल यू एंड ही विल मैरी योर वाइफ, मींस हिज ओन मदर। तो इसने क्या किया ओडिपस के पापा ने, कि इसको बोल दिया, एक बंदे को दे दिया कि तू ओडिपस को कहीं मार दे, इसको फेंक किया जाओ जब बच्चा पैदा हुआ। सो दैट पर्सन डिड नॉट किल ओडिपस एंड ही दैट पर्सन थ्रोज हिम इन द जंगल एंड देन ही इज टेकन अप बाय शेफर्ड एंड देन इसको जो है पालन पोषण हुआ शेफर्ड के द्वारा। तो एक दिन क्या हो रहा था, इसका बाप जो कि राजा था वो बूढ़ा था, तो वो जंगल से जा रहा था, तो इसका ये भी जंगल से जा रहा था, इनकी लड़ाई हो गई और इसने उसको मार दिया, बिकॉज ही डजंट नो दैट दैट पर्सन इज हिज फादर, बट स्टिल ही किल्स दैट पर्सन। एंड देन इसको भी पता था ओडिपस को कि अभी मेरे जो वो है मेरी भविष्यवाणी है कि मैं अपने माँ बाप को मार दूंगा, तो इसने क्या किया कि वहां से छोड़ के ये चला गया अपने माँ बाप को, इसको लगता था कि वो शेफर्ड इसके असली माँ बाप है, तो वहां से ही वो चला गया। फिर वो थीब्स जाता है, वहां पर एक रिडल होती है, फिनिक्स होता है, पहेली को सुलझाता है, फिर वहां पर कर्स हुआ था वो ठीक हो जाता है, तो वहां पर जाके ये जो वहां की रानी होती है, मींस इसकी तो माँ है, वो अपने बाप को ये मार चुका है पहले ही अनइंटेंशनली जंगल में, तो इसकी मां जो वहां रानी होती है उससे वो शादी कर लेता है, फिर बच्चे पैदा करता है, और इसको बाद में जैसे तैसे पता लगता है कि मैंने तो अपनी मां से ही शादी कर ली और मैंने तो अपनी मां के साथ ही बच्चे पैदा कर लिए। तो फिर ये क्या करता है, ही ब्लाइंड्स हिमसेल्फ और शी कमिट सुसाइड। उसका जो कष्ट नाम था और इसके बाप का नाम शायद लाइसियस कुछ ऐसा नाम था, ये ट्रेजेडी है, थीबियन ट्रेजेडी है, एंशियंट टाइम में लिखी है, ठीक है। तो ये एक मिथ है, तो ये जो द नेम केम फ्रॉम देयर Oedipus कॉम्प्लेक्स। सो Oedipus कॉम्प्लेक्स का मतलब है कि सेक्सुअल डिजायर ऑफ अ मेल चाइल्ड टुवर्ड्स हिज मदर, राइट, कि सेक्सुअल इंस्टिंक्ट। आपने देखा होगा कई बार कि जो मर्द होते हैं पापा होते हैं उनकी बेटियां लाडली होती है, और जो माँ होती है उनका बेटा लाडला होता है। क्यों होता है, आप
आपको सोचने में थोड़ा अजीब लगेगा, बट दिस इज देयर दैट दिस इज जस्ट बिकॉज यू बिलोंग टू अपोजिट सेक्स एंड वी अट्रैक्ट टुवर्ड्स आर अपोजिट सेक्स एंड दिस इज द रियलिटी वेदर यू अंडरस्टैंड वेदर यू एक्सेप्ट इट और नॉट, बट दिस इज नॉट वट आई से, दिस इज वट सिगमंड फ्रॉयड सेज दैट दिस इज द रियलिटी. और ये ओडिपस कॉम्प्लेक्स होता है, इसी पे कुछ नॉवल्स भी लिखे हैं डी एच लॉरेंस ने, उसने सन्स एंड लवर्स लिखा है और लेडी चैटरलेज लेवल का, इवन ही इवन एडमिट्स दैट ही हैड सम सेक्सुअल इंटरकोर्स विद हिज मदर. तो जो लेडी चैटरलेज लवर है वो बैन भी हो गया था, उसमें बहुत ही गंदा उसने ऑब्सिनिटी फैला के रखी थी कि मैंने तो अपनी माँ के साथ ऐसे संबंध भी थे मेरे. सो दैट इज ओडिपस कॉम्प्लेक्स, राइट. सो दिस डेवलप्स इन द थर्ड स्टेज ऑफ साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट स्टेजेस. देर आर फाइव स्टेजेस, मैं उनके नाम लिख देता हूं. सबसे पहला है ओरल, दूसरा है एनल, ए एन ए एल, ओरल एनल, देन फेलिक एंड देन लेटेंट एंड जेनिटल. सो दीज आर फाइव साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट स्टेजेस गिवन बाय सिगमंड फ्रॉयड. तो ओरल तो हो गया रिलेटेड टू योर माउथ, प्लेजर, यू आर टेकिंग प्लेजर फ्रॉम माउथ. एंड एनल इज रिलेटेड टू योर एनस और आर्स. एंड देन फेलिक इज रिलेटेड टू मेल सेक्सुअल ऑर्गन. एंड लेटेंट इज समथिंग हिडन. एंड जेनिटल इज ऑल्सो रिलेटेड टू मेल सेक्सुअल ऑर्गन. ये बहुत ही मतलब बॉडी के अंदरूनी हिस्सों की ज़्यादा टेक्निकल क्वालिटी हमने घुसना नहीं है. वी आर स्टूडेंट्स ऑफ लिटरेचर, हमें सिर्फ ये याद रखना है कि इसने ये पांच स्टेजेस बताई है. एंड ओडिपस कॉम्प्लेक्स इज इन दिस स्टेज. ये बच्चे की स्टेजेस बताई है, वो कैसे कैसे बच्चा पैदा होता है, क्या क्या चीज़ें उसमें कैसे कैसे डेवलप होती है. ठीक है, ये तो हो गया हमारा ओडिपस कॉम्प्लेक्स, और ये फाइव स्टेजेस भी हो गई. एक आता है इसका आइडिया फ्रॉयडियन स्लिप्स. स्लिप्स ऑफ टंग भी होती है कई बार ना. तो इसमें क्या होता है कि मान लो मैंने लिखना है सन ऑफ गॉड और मैं गलती से क्या कह देता हूं गॉन ऑफ सॉड. ये जी इधर कर दिया, ऐसे इधर कर दिया. तो कई बार ऐसा होता है दैट वी स्पीक रॉन्ग थिंग्स और वी स्पीक सन ऑफ गॉड एंड समटाइम्स वी से गॉन ऑफ सॉड. सो दिस इज Freudian slips. So he says this is the disturbance between or when your ego and super ego are disturbed and your unconscious mind is working, right? Your id is working and that is overpowering and there is disturbance in your ego and super ego, then you commit these kind of mistakes, right? And then there is another concept that is Electra complex, which was given by Carl Gustav Jung, and he criticizes that concept. Who? Sigmund Freud, because that is opposite to Oedipus complex. Electra complex is the sexual feelings of a daughter towards her father, right? So he says that a man and a woman, or a girl or a boy, experience these things differently. How a boy experiences this Oedipus complex in penis, not penis envy, that is to girl, and in castration anxiety. Castration is जैसे नसबंदी भी कह सकते हैं, या फिर if your male sexual organ is damaged or you have become feminine, just like that, or weak. So just because a man does not want to feel weak, so that's why he has that anxiety, so that's why he has some sexual desires towards the opposite sex or towards his mother. And then girls experience this Electra complex or Oedipus complex. He says to this Oedipus complex only, this Oedipus complex when they have penis envy. Penis is our male sexual organ and envy is jealousy. So when she is jealous of penis or when she is jealous of a man, at that moment she feels that she experiences this Oedipus complex. Just like feminists also. So feminists have some penis envy or they are jealous from this phallic things or phallologocentrism. That is another concept. So we will go so deep in that. So ये सारी चीज़ें हैं. थोड़ा सा मैं आपको और बता देता हूँ एक चीज़ का. ये ड्रीम्स का जो ये बात करता है उसमें दो चीज़ें आती है, कंडेंसेशन एंड डिस्प्लेसमेंट.
ड्रीम मैकेनिज्म जो है, इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स इसने वर्क लिखा है, जैसा कि मैंने अभी बताया. सो कंडेंसेशन का मतलब है बहुत सारी चीजों को इकट्ठा कर लेना और एक जगह ले आना, बहुत सारे आइडियाज को. ये हमारे ड्रीम्स में होता है, बहुत सारी चीजें हमने दिन में एक्सपीरियंस की, फिर हम ड्रीम करते हैं. सो डिस्प्लेसमेंट जो है वो जो सही जगह उसकी प्लेसमेंट होनी चाहिए लेकिन वो गलत जगह हो जाती है. कोई सीरियस चीज है वो ट्रिवियल बन जाती है. आपने देखा होगा एक बार सपने ऐसे ऐसे आ जाते हैं, चीजें उसमें ठीक है लेकिन वो बहुत हंसी मजाक वाला और कुछ नेक्स्ट लेवल का ही बन जाता है. तो वो होता है कंडेंसेशन एंड डिस्प्लेसमेंट. थैंक यू सो मच. आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही था. अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो देन यू कैन सिंपली सर्च फॉर दाना मल्टीटास्कर एंड यू कैन फॉलो मी देयर. एंड गुड लक फॉर योर रिजल्ट व्हिच इज कमिंग टुमारो फॉर श्योर. एंड इट इज 100% श्योर दैट दिस इज 31st December 2019. एंड कल साल का भी लास्ट दिन है और आपका रिजल्ट भी आ सकता है. तो उसके लिए गुड लक सभी को. ठीक है, टिल देन एंजॉय, बाय.